हेलो विराट कोहली, आपके चाहने वाले, आपके फैन आपको बहुत देर से कॉल कर रहे हैं और आपसे बात करना चाहते हैं। सो कृपया करके आप फोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। विराट कोहली जी, आप कहाँ पे बिजी हैं? कॉल पे ध्यान दीजिए और बात कीजिए। किसी को आपसे पर्सनल बातें करनी है, अर्जेंट बातें करनी है, तो कृपया करके आप फोन उठा लीजिए विराट कोहली जी और बात कर लीजिए। ओनली 1 मिनट का समय निकाल लीजिए विराट कोहली और बात कीजिए। बहुत ज़रूरी कॉल है आपके लिए विराट कोहली।